भैया आज मेरी बहन का बर्थडे है, प्लीज उसके लिए एक अच्छा सा केक दे दीजिए। ठीक है, अभी देता हूँ, ये लो। अरे ये केक मुझे चाहिए। उसको तो पहले ही मैं अपनी बहन के लिए ले लिया हूँ। नहीं मिलेगा भिखारी, औकात है तो अपने बहन के लिए खुद से केक बना ले। ठीक है, अभी तुम लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले अंडे को उबाल लेता हूँ, अब इसमें मैंगो और स्ट्रॉबेरी रख देता हूँ, फिर इस पे क्रीम लगा देता हूँ। अब क्रीम में कलर डालकर बहुत सारी पत्ती बना लेता हूँ। अब ये केक में पत्तियों को लगा देता हूँ। चिंकी तुम्हें सब बर्थडे विश करेंगे। अच्छे लोग बिना कहे लाइक सब्सक्राइब कर देंगे। वाओ, मेरे चिंकी का केक बनकर रेडी है। अब दोस्तों आप लोग बताओ ये केक